సెంటర్కి ఎందుకని మ్యాట్ వేసి ఉంటుంది అంత మ్యాట్ వేసి ఉంటుంది. పెంచావా? ये बताओ चौक नहीं इसका पंप पेट्रोल पुल करने के लिए ना। पुल इसका कुछ था इसमें एस्लेटर ये आता था एस्लेटर में पेट्रोल। एक मिनट हाँ ये पहले इधर से स्टार्ट करो। ये गियर हाँ रिवर्स फॉरवर्ड ठीक गियर है। इसमें पेट्रोल। फिर ये स्टार्टिंग पुल। फिर इधर इंजन ऑयल फिर इधर कार्बेटर फिर इधर ऑन ऑफ स्विच।